हेलो गाइस, जैसे कि आप देख रहे हैं एक एसी का विंडो एसी है हमारा। मस्त कूलिंग कर रहा है ये एक नंबर। इसकी सर्विस भी कर दी, गैस भी डाल दी इसमें। रिमोट से इसकी सेटिंग करी जा रही है। ये ऑन ऑफ होता है, ये टेम्परेचर होता है अप डाउन। भाई सामान निकाल। ये ठीक है, टेम्परेचर अप निकाल डाउन ये हो रहा एसी है। तू। ये क्या कर रहा है? फैन की स्पीड हाई है इसकी। ये हमारा बंद हो गया है एसी।